दुनिया का वो इलाका कौन सा है जहां लाखों साल से बारिश नहीं हुई? क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसा इलाका भी है जो इतना खुश्क है कि वहां लाखों सालों से बारिश की एक बूंद तक नहीं बरसी? अल अरबिया की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया के सर्द तरीन बर्र-ए-आज़म अंटार्कटिका का ये इलाका ड्राई वैली दुनिया का खुश्क तरीन मकाम है जहां तकरीबन 20 लाख सालों से बारिश नहीं हुई। यानी यहाँ किसी ने पूरी जिंदगी कभी बारिश देखी ही नहीं। ये इलाका 4800 मुरब्बा किलोमीटर पर मुश्तमिल है।